क्या होगा अगर मैं आपको बताऊं कि भारत के सबसे पुराने संरक्षक पेड़ों में रहते हैं? उन्होंने सदियों से जंगलों को आकार दिया है। आइए मिलते हैं जंगलों और आदिवासियों के बारे में 5 सच्चाइयों से। तथ्य 8। पारंपरिक ज्ञान से बहुत से वन क्षेत्रों को ये समुदाय संभालते हैं, देश भर के अनेक क्षेत्रों में। तथ्य 2। उनकी टिकाऊ प्रथाएं जैव विविधता को संजोए रखती हैं और जल चक्र को बनाए रखती हैं। तथ्य 3। कई वन प्रजातियों को उन्होंने पहचाना और नाम दिया और प्यार से संरक्षित किया। तथ्य 4। कानूनी पहचान बढ़ रही है, पर चुनौतियां जारी हैं। तथ्य 5। उनके अधिकारों की रक्षा मतलब जंगल और जलवायु की रक्षा। इस कहानी को साझा करें।